एक ऐसा आदमी जिसे 68 साल तक लगातार हिकअप्स यानी हिचकियां आए थे। कभी ऐसे हिकअप्स आए हैं जो रुक ही नहीं रहे, सांस रोकते हो, पानी पीते हो, लेकिन हिचकियां हिच हिच करके आ ही रही होती है। एक्चुअली होता क्या है, हमारे बॉडी में एक मसल होता है डायफ्राम, जो हमारी ब्रीदिंग को कंट्रोल करता है। और कभी कभी इसमें स्पैज्म यानी कि कॉन्ट्रैक्शंस आ जाते हैं और एट द सेम टाइम हमारे वोकल कॉर्ड्स क्लोज हो जाते हैं, जिससे हिक की आवाज आती है। और अगर ये रुका ही नहीं तो चार्ल्स ऑसबॉर्न की तरह हमें 68 साल तक हिचकियां देखने को मिल सकती है। कमेंट्स में बताओ तो अपनी हिचकियां कैसे रोकते हो, और ऐसे क्रेजी मेडिकल फैक्ट्स के लिए फॉलो करो।